इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करके जरूर जाना। हमारा मैच स्टार्ट हो चुका है। अभी देखते हैं कितने हेडशॉट लगेंगे, कितने बंदे पिलेंगे हमसे। देखें, चलो गाइस जल्दी से स्टार्ट हो जाए तो अच्छा रहेगा। This is a simulation game set in a virtual world and does not represent real life. Please play in moderation. Take a break and play responsibly. Team match, let's go. So guys, मैं बिल्कुल ही प्रो प्लेयर हूँ, इतना मैं बता सकता हूँ, इतना बड़ा प्रो प्लेयर हूँ किसी को पता नहीं होगा। अरे ये क्या है? इस सिंबल को किसने रख दिया बे यार, मर गया मैं। अब दिखाता हूँ कितना बड़ा प्लेयर। क्यों क्यों शिट, अब बताना पड़ेगा उन्हें। लूजर हूँ मैं, Killing spree for the red team. इधर से मारना पड़ेगा। टकले की बात ना, ठीक है टकले पे लगा। अच्छे Enemy down. Reloading. इसको लगा ना। चलो मैं भूल ही गया ऑटो पे करने का। शिट मैन, सॉरी। क्या Killing spree for the blue team. ऑटो पे आ गया, सिंगल पे रख क्या यार, कितना तगड़ा किल है टट्टी साला। शिट, मैं इसको यार Nice shot. Cover me. भाई कोई बात नहीं, बहुत कम है, फिर भी हम जीतेंगे इनसे। नहीं, मुश्किल लग रहा है। Fire. The red team is in the lead. कैसे मारूंगा इन्हें? इधर जाना। No mercy. Reloading. सारा नाम गन का। अरे यार क्यों मैं अंधा हूँ भाई, किसी आँख नहीं है, चश्मा अभी। अब कहाँ से मार रहे? Clear. कहाँ से? अबे शिट यार, कितने देख रहे हो आप? कर देना हमारे चैनल। Killing spree for the red team. चला गया। कौन दोस्त हो भाई? कोई नहीं है मेरा दोस्त यहाँ पे। एनिमी भाई मारोगे नहीं ना? भाई कोशिश कर रहा था मैं, देखा कितने बढ़िया। You're losing the game. The blue team doesn't have a lot of time left. Nice shot. अच्छा Enemy down. 38 में
अब वो तो नहीं होना चाहिए। Cover me. अब कोई नहीं मरेगा। मत मर गया मतलब कितना हराना। Target down. Reloading. मैं ही मार रहा हूँ सबको तो। वैसे भाई यहाँ 2v4 हो रहा है। 2v4 Red team victory. अबू दाबी खा चिकनी आबी। सो गाइस चलो एक और मैच खेल लेते हैं। 10 मिनट की वीडियो जाएगी। 28 लेवल हो गया। दूसरा मैच भी खेलते हैं। इस मैच में हम उन्हें हरा के रहेंगे। चलो 68 लेवल का। अबे शिट यार, अब मैं इसको कैसे हराऊंगा? This is a simulation game set in a virtual world and does not represent real life. Please play in moderation, take frequent breaks, and play responsibly. Reloading. Team match. Let's go. हारेंगे कि जीतेंगे? Point for the red team. नहीं 35। अरे मेरा बहुत सारा लेट के हमला कर रहा है। लेट के बताएंगे। Target down. कुछ करते हैं ना। अबे Cover me. Dead. Reloading. Fire. I need consumables. लेट तो मारूंगा। लेट पीछे आ गया। हमें तो 68 लेवल वाला बंदा चाहिए ना। पिदूड़े बंदा है, पिदूड़ा देख। 35 यार, ये क्यों बड़ा प्लेयर साथ हो गया। Fall back to safe zone. अबे ये क्या हो गया? कोई जाके कोई जोन। यार इसको कैसे मारूं? उल्टी साइड से मार दो। जल्दी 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 यार। Killing spree for the red team. भाई साहब The red team is in the lead. बिल्कुल मैं जीता रहा हूँ। अब बस बहुत हो गया। कुत्ता भौंक रहा है। कुत्ता भौंक रहा है भाई, बहुत तेज तेज। भाई Killing spree for the red team. Killing spree for the red team. देखना Cover me. Reloading. Cover me. Nice shot. मार दिया। Killing spree for the red team. उसको जोड़ा लाल कहीं का। Clear. देखिए अरे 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 अरे
चलो भाई 10 मिनट की वीडियो हो चुकी, इतनी लंबी मैं कैसे करूँ। Be careful. You're losing the game. The red team is about to win. टीम और एक तो वो बोर्ड सा Reloading. अच्छा तो निकाल सिंगल लेने सिंगल की बात हो रही है। Red team victory. सो गाइस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को अभी भी लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दो, प्लीज़ कर दो।